हेलो दोस्तों, आपके रूम हीटर में अगर इस तरह का साउंड आ रहा है तो आप उसको ठीक कर सकते हैं घर में ही। दुकान में लेके जाने की ज़रूरत नहीं है। बस आपको उसका मोटर को खोलना पड़ेगा। मोटर को खोल के उस पंखे को एक बार टाइट कर देंगे तो आपका पंखा ठीक हो जाएगा। इस तरह से साउंड नहीं आएगा। और इसको अगर कैसे खोलना है और कैसे पूरा फुल वीडियो जानना है तो मेरे यूट्यूब चैनल में फुल वीडियो में डाल दूँगा, आप उसको देख सकते हैं। और इस तरह से आप खुद घर में ही ठीक कर सकते हैं। थैंक यू दोस्तों।